अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं तमाम दोस्त। दुआ करता हूँ कि तमाम दोस्त खैरियत से होंगे, खुश होंगे। आप में से जो दोस्त चैनल पर नए, चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो सुबह सुबह दोस्तों आया हूँ मैं छत पे, तो देखें माशाल्लाह से कितने प्यारे बादल बने हुए हैं। तो इस तरफ से भी बादल आ रहे हैं, ये भी देखें माशाल्लाह से मौसम बहुत प्यारा बन गया हुआ है। फुल आशिकाना मौसम है जी, इंजॉय करने वाला। चेक करें माशाल्लाह से, ग्रेप फ्रूट भी हमारे माशाल्लाह से अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं। ये चीकू भी लग रहे हैं, ये भी इंशाल्लाह कुछ दिन तक लग जाएंगे। लेमन भी लग गए हुए हैं, देख रहे हैं पत्तियां भी जड़ी पड़ी हैं फुल। तो लकाट का पता नहीं हमें। माल्टे भी लग रहे हैं, मौसमी भी लगे हुए हैं, ठीक है। और सेब भी हमारे लग गए हुए हैं। इसके बाद अंजीर पे आते हैं, अंजीर भी लगी हुई है। तो अमरूद भी लग रहे हैं, चेक करें। तो फल इसका मतलब हमारे पास काफ़ी आने वाले हैं। तो चलते हैं जी अपने परिंदों की तरफ ही। तो परिंदों को जी मैंने सॉफ्ट फूड डाल दिया, देख रहे हैं आप लोग। साथ में सबको तरबूज भी डाल दिया। तो मैंने सोचा मौसम अच्छा है तो ये भी इंजॉय करें। चलें, इन पे भी मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा था कुछ दिन पहले, फिर अब गुस्सा मैंने जो है ना अपना जाने दिया और इनसे भी दोस्ती कर लिया, ठीक है। इनको भी फिर मैंने डाल दिया सॉफ्ट फूड और ये सब कुछ। इसकी फीमेल जो है वो अंडों पे बैठी है, वो भी आज आपको चेक करवा दें। काफ़ी दिनों से आपने नहीं देखी होगी। निकला है तो खतरनाक ही, वो तो गुस्से वाली है, नजर आ गई होगी आपको। वो बैठी है मुंह बना के। चलो दफा करें इनको भी। इनने अंडे दिए मैं, लेकिन इनको मैं नहीं छेड़ूंगा क्योंकि पहले मैं चेक करता रहूँ तो ये जो है ना मसला हो जाता है बाद में। फिर ये ना परिंदे बैठते नहीं अंडों पे, ठीक है। इनके बच्चे भी अच्छे से ग्रोथ कर रहे हैं, ये सही से इनको पाल रहा है। जब ये बच्चे बड़े हो जाते हैं, इस वाले जुड़े को भी हम नीचे शिफ्ट कर देंगे, ठीक है, इनके साथ ही। क्योंकि इधर है तो 3 जोड़े, लेकिन ये जो नीचे वाले दोनों है ना, इनको उठा लेंगे। इनका कोई जो है ना वो फायदा ही नहीं है, ना नफा ना नुकसान है, बस खेलने के लिए सही है। इनको चेंज करेंगे कहीं, ठीक है। और इस पिंजरे में ना कुछ मेरे ख्याल में फिंचेस वगैरह ला के ना हम वो रख लेंगे, क्योंकि फिंचेस का अब शौक आ रहा है मुझे। उसके बाद ये हमारी डव है, तो ये भी प्रॉपर मीटिंग कर रहे हैं। इनकी वीडियो मैंने पहले से एक शूट की हुई है, वो मैं आपको लगा कर दिखाता हूँ। तो देखें, ये भी कुछ दिन तक अंडे इंशाल्लाह में दे देंगे। ये नीचे हमारा नया पेड़ है और ये जो है ना ये पुराने वाला है। नहीं माशाल्लाह से ये वाला जोड़ा जो है ना हमारा, वो बहुत जल्दी जो है ना अंडे दे देगा। अब कुकू का ये तो कंफर्म हो गया कि ये जल्दी अंडे दे देंगे आप। तो मैं बैठ के इनको देख रहा था, तो इनकी मीटिंग की मैंने जो है ना वो वीडियो वो रिकॉर्ड की है। तो इंशाल्लाह अब जल्दी जो है ना ये हमारी सिल्वर डव के बेबी जो है ना वो इंशाल्लाह आ जाएंगे। पहले तो एग आएंगे फिर ही बेबी आएंगे। तो वीडियो आपने देख ली होगी। ये जो क्लिप है ये दो कल परसों मैंने शूट की है। इधर मैं बैठा हुआ था तो देखता रहता हूँ इनकी प्रोग्रेस क्या है। उसके बाद ये वाला जोड़ा जो है, इसकी भी कोई प्रोग्रेस नहीं, ज़ीरो प्रोग्रेस पे चल रहा है ये वाला जोड़ा भी। तो पता नहीं अब क्या करता है, उन्होंने बॉक्स भी इनको चेंज करके लगा दिया। पहले इनका भी इस तरह का बॉक्स था, मैंने उतार के अब ये वाला लगा दिया कि नेस्टिंग भी अंदर डाल दी है। तो देखें है तो कुछ सारे, तो ये भी कुछ दिन तक अंडे देगा। इनके भी आज 10 से 12 दिन हो चुके हैं इस वाले में। तो पता नहीं क्या करते हैं, इनने भी मेरे ख्याल में अंडे दे दिए हुए हैं। तो इनको भी चेक कर लेते हैं। देख रहे हैं अंडे दिए हुए हैं, इसलिए दोनों बैठे हुए हैं। उसके बाद इनने भी अंडे दिए हुए हैं, इनको भी चेक कर लेते हैं। कैमरा लेके जाना बॉक्स में बहुत मुश्किल है, वो चेक करें। ज़्यादा अंदर नहीं लेके जाएंगे फिर ये ना बहुत डिस्टर्ब हो जाता है। और ये वाला जोड़ा जो है ये पता नहीं क्यों नहीं अंडे दे रहा, क्या मसला है इसको। इधर जो चारकोल का पेड़ है उसके लिए भी देखना सब कुछ रखा हुआ है, ये निकला मेल।
तो ये भी प्रॉपर अब बॉक्स में जा रहे हैं। इनका कोई पता नहीं अभी अंडे कब देते हैं कब नहीं देते, देखते हैं क्या करते हैं ये हमारे साथ। दोनों निकल आए हैं बाहर बातें सुन के हमारी, तो फुल एंजॉय कर रहे हैं। इसके बाद इधर जो हमारा लव बर्ड का है उसकी मुझे कोई समझ नहीं आ रही यार। दिन भी काफ़ी हो गया तो अंडे फेंकने को भी नहीं दिल करता, इतने दिन वेट कर करके। हाँ अभी बच्चे बने भी हैं मेरे ख्याल में, यहाँ तो बाहर गए हो गए तो यहाँ निकलने नहीं। ये साथ वाला पेड़ भी अंडे दे देगा, लेकिन इसको भी मैं ताक नहीं कर रहा, ये डिस्टर्ब बहुत होते हैं। इस मटकी में भी अंडे हैं, इसमें भी बच्चे हैं। तो ये पिंजरा जो है ये चिगुलुगू का, ये मैंने इधर रख दिया है साफ करके सारा। इसको पेंट करेंगे और इसको इधर आने से जो हमारे ऑस्ट्रेलियन के बच्चे निकलेंगे ना इधर से उस वाले में से, ये टोटल उठा के तो हम इसमें फेंक देंगे। सारे बच्चे इसमें ही जमा करेंगे, ठीक है। अभी 2 केज और लेके आएंगे, वो भी सेकंड हैंड ही ले आएंगे, क्योंकि नए का तो फायदा नहीं है। एक में लव बर्ड के बच्चे छोड़ देंगे, एक में वो देखते हैं डव हमारी बैठ गई हुई है माशाल्लाह से। तो ये इंशाल्लाह से ना थोड़ा सा सेटअप जो है ना मेरे ख्याल में वो ना मैं सोच रहा हूँ कि डब का बिल का है। 4-5 पेयर ना कर रहे हैं, 2 हैं हमारे पास, 3 और ले आते हैं। और इस साइड पे पीछे फाइबर लगवा के सारी, तो इधर मेरे ख्याल में जो है ना केज लगाते हैं, फिंचेस भी रखते हैं और डब भी रखते हैं। यानी शौक के लिए मैंने रखा हुआ है, हमने कौन सा सेल करनी है, तो शौक थोड़ा सा ना बढ़ाते हैं, ज़्यादा करते हैं। चौधरी बकर आता है उससे पूछते हैं, और बकर के चाचू जो है उनसे भी बात करते हैं, तो पैसे तो उन्हें भेजने हैं। देखें माशाल्लाह से परिंदे आ गए हुए हैं। तो बात हो रही थी बकर के चाचू की, तो उनको बोलते हैं जी पैसे भेजें, अब शौक हमने बढ़ाना है। तो भेज तो वो खुले ही देंगे, लेकिन देखते हैं तंग उसको भी ना करें, तो उसको कहते हैं। तो फिर जो है ना थोड़ा सा शौक अपना बढ़ाते हैं। वैसे भी चले उसमें भी छुट्टी आना, तो फिर उससे भी आपकी मुलाकात करवाते हैं, क्योंकि इस शौक में वो भी हिस्सेदार है। उस शौक उसको भी बहुत है, तो हम उसके शौक से जो है ना वो पूरा कर रहे हैं सारा जो है। तो इंशाल्लाह ताला जो है ना फिर नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं और आपको सारी डिटेल देते हैं। बकर के चाचू से भी बात करके क्या कहते हैं वो। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।